लंबे समय तक खांसी का इलाज उसके कारण पर निर्भर है। अगर आपकी खांसी एलर्जी की वजह से है तो आपके डॉक्टर आपको टैबलेट और नाक में स्प्रे दे सकते हैं। अगर आपको दमे की प्रॉब्लम है तो इसके लिए पंप या इन्हेलर का इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर इसकी वजह एसिडिटी हो तो एसिडिटी की दवाइयाँ, और अगर आपको इन्फेक्शन हो तो इसके लिए एंटीबायोटिक्स की भी ज़रूरत पड़ सकती है। लंबे समय तक खांसी को कभी नज़रअंदाज मत करिए।